वह गुस्सैल स्वभाव का व्यक्ति है, माने उसे जल्दी-जल्दी गुस्सा आ जाता है। ही इज़ हॉट हेडेड पर्सन, हॉट हेडेड। वह मूडी और अप्रत्याशित है। अप्रत्याशित माने अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि आगे कैसा व्यवहार करेगा। ही इज़ मूडी एंड अनप्रेडिक्टेबल। वो बहुत ही शांत, सरल और व्यावहारिक व्यक्ति है। ही इज़ कंपोज्ड एंड डाउन टू अर्थ पर्सन। बाय बाय।